मला करू आज आपण सर्वजण या ठिकाणी जमलो आहोत याचं कारण असं आहे की मला तरी असं वाटतं की डी वाय पाटीलची टीम आलेली आहे या ठिकाणी डॉक्टर डोळे यांची पण टीम आलेली आहे आणि त्याचबरोबर जिल्हा परिषद पी एस सीच्या दोन्ही पी एस सींच्या टीमा या ठिकाणी उपस्थित आहेत आज या कार्यक्रमामध्ये का खरोखरच संतोष भाऊ आपल्या सर्वांना अभिमान पाहिजे इतका।, इतका संतोष गो संतोष घोटने मी हाँ संगती त्यांच्या शेजारी संतोष खंडागळे आहेत त्यांच्या शेजारी संतोष खैरे आहेत है संतोष पाड़ेकर आहेत सगळे संतोष म्हणजे संतोष असं आपण समझिया मैं सिर्फ इतना कहना चाहती हूँ कि जो दुआएं आप हमें दे सकती है भगवान के बाद किसकी दुआ काम आती है तो आपकी दुआ काम आती है और आपकी दुआ लेने के लिए हमने हर बार कोशिश करनी चाहिए कि हम क्या कर सकते हैं आपके लिए आपने देखा कि अभी वहाँ भी जब मंडलेश्वर में वहाँ दीदी को जो स्थान देने के लिए अखाड़ा तैयार हुआ तो हम चाहते हैं कि हर जगह पे आपकी अलग जगह हो आपका अलग रुतबा हो क्योंकि आप यहाँ पर आए हैं खून का रिश्ते वाले भी बच्चा माँ के लिए या माँ बेटे के लिए जो भी रिश्ते हैं वो रिश्तों के लिए काम करते हैं और रिश्तों के लिए अपनी सहूलियत से काम करते हैं मगर आप लोग रिश्तों से पले मतलब दुनियादारी पूरी एक तरफ और आप एक तरफ हमें आपके लिए बहुत गर्व है प्राउड फील करती हूँ मैं आपके लिए क्योंकि आप मैं बचपन से मेरी बेटी जो है अभी एडवोकेट है दिल्ली में उसको पहला नंबर आया महाराष्ट्र में से गई तो उसका बहुत बड़ा सम्मान हुआ मगर उसको आशीष था आपकी एक बहन का जो हमारे घर पे मेरी मम्मी की दीदी मतलब बहुत चहती थी और वो हमेशा आती थी और हमेशा वो गाड़ी लेके आती थी और मेरी बेटी को जब भी आती थी खाली हाथ नहीं आती थी कैडबरी साथ में लाती थी सब लोग बोलते थे कि इनके घर पे ये आते हैं जमाना अलग था मगर हम ऐसे मानने वाले थे मैं डिपार्टमेंट की बेटी हूँ पाटिल साहब यहाँ बैठे हैं मेरे पापा डिपार्टमेंट के हैं बट आज जो मैंने पूरी ज़िंदगी पैंतीस साल जयवंतीबेन मेहता के साथ काम शुरू किया जब मैं अठारह साल की थी बम्बई में मगर मेरी पैदाइश बम्बई की है मगर यहाँ पर मेरा ननियाल है मेरा मायका है मेरा ससुराल है और यहाँ पर अभी बाईस साल से मैं काम कर रही हूँ मगर मुझे खुशी ऐसे काम करने से होती है जो कोई ना करता हो और इसलिए जब रानी दीदी के पहले नानी नानी ने रानी को मेरे पास भेजा और जो भी समस्या रहती थी फिर वो लाइट की समस्या रहने दो वो वहाँ पे कर की समस्या रहने दो जो टैक्स की समस्या है ज़्यादा भाड़ा लेने की समस्या है यहाँ पे रास्ते की समस्या है तो मुझे जो खुशी वो काम करने में मिलती है वो अलग मतलब अलग करना चाहिए कुछ अलग अपना काम दिखना चाहिए यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं कि जब मैंने लेटर हमारे सी को दिया कि अपने को कैंप लेना है और अपने किलत समाज के लिए लेना है तो वो भी हक्के दबक्के रह गए बोले आज तक तो, तो किसी ने मांगा नहीं मैंने बोला मांग रही हूँ ना मैं तो मैंने कहा हमारी नानी 40 साल से यहाँ पर आले फाटा पे हमेशा लोगों के लिए काम आई उसने देखा नहीं उसको किसने क्या किया मगर उसने हमेशा जितना दे सकी वो उसने देने की कोशिश की और ये जो आपका जज्बा है वो जज्बे की हम कदर करते हैं और इसलिए यहाँ पर अभी सब संतोष जी बोले दो संतोष तो बोले हमारे मंडल अध्यक्ष बोले संतोष नाना कह रहे वहाँ पर संतोष घोटने जी बोले कि आप जहाँ भी आवाज़ लगाएंगे हम आएंगे आप दिल्ली से आए गुजरात से आए सब पूरे महाराष्ट्र से नहीं देश से अपन सगने हा विचार कियाजे मैडम कि आपन नाती जपाई फक्त काम करो रक्ताच नात है मैं गेलो पाजे के कर्तव्य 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 इतने कर्तव्य नहीं है इथे भावना आहे इथे माणसाला माणसाची कदर आहे आणि यांच्याकडून हे शिकलं पाहिजे यांच्याकडून आपण घेतलं पाहिजे आणि जर आपण घेतलं नाही तर आपण कमनशिबी आपला काही उपयोग नाही जीवनाचा कारण जर उदाता करायची आहे जर खरंच पुण्यकर्म करायचं आहे तर त्यांच्याकडून शिकण्यासारखं आहे त्यांच्याकडून दुवा मिळवायची आहे आज डॉक्टर टीमला मी सांगू इच्छिते की माझ्या या सगळ्या असणाऱ्या बहिणींना तुम्ही चांगल्या पद्धतीची व्यवस्था चांगल्या पद्धतीची ट्रीटमेंट द्या आणि त्याच्यातूनही पुढे तुम्हाला वाटलं की आपल्याला काही मेजर सिजर कारण तुमचे चव्हाण हे माझ्या जिल्हा परिषदेमध्ये जिल्हा आरोग्याधिकारी म्हणून काम केलेलं आहे जे आता डी वाय पाटीलचे तुमचे डीन आहेत आणि म्हणून हनुमंतराव चव्हाण असतील त्या ठिकाणी नंदकुमार देशमुख असतील या ठिकाणी पवार डायरेक्टर असतील औंचे सिव्हिल सर्जन असतील प्रत्येकाला सांगितल्यानंतर कोणी नाही म्हणत नाही परंतु मी आज एकल संग इच्छित है मैं आपसे सबसे एक ही कहना चाहती हूँ कि किसने किया ना हो वो काम करके देखिए उसकी खुशी क्या होती है हमारी नानी के नाम से मैं कुछ करना चाहती हूँ के वो नाम जिंदा रहे जब भी कोई इस जुन्ना तालुका में शिव छत्रपति की भूमि में आए जहाँ पे शिव छत्रपति का जन्म हुआ जहाँ पर लोग आते हैं यहाँ पे अष्टविनायक के दो गणपति हैं ओजर विघ्नता और लेनादी तो मैं चाहती हूँ कि मेरा नानी का नाम भी जिंदा रहे तो नानी के नाम से कुछ बनवाना चाहती हूँ अगर आप लोग सब चाहेंगे रानी दीदी आपको आगे चलाना है तो उसके लिए मैं खर्चा करूँगी मैं बनाऊँगी मगर कुछ यादगी रहना चाहिए कि लोगों को लगना चाहिए कि देखो भाई हमारी नानी ने यहाँ पर ही नहीं तो बम्बई में ठाणा में भी काम किया थाने सर ठिकाणी ठिकाने सुधा कार्यक्रम डॉक्टर साहेब सगे अड़ी तिथे सुद्धा कार्यक्रम असल सम्मेलन त्यामुळे या ठिकाणीसुद्धा हे संमेलन होत असताना आज रामनवमी आहे आज भारतीय जनता पार्टीचा पंचेचाळीसावा वर्धापन दिन आहे आणि या दिवसाचं औचित्य साधून आम्हाला ही संधी मिळाली तुमच्यासाठी काहीतरी करण्याचं ही फार छोटी गोष्ट आहे पण मी नाणीसाठी काहीतरी करून जर ती आठवण ठेवली तर संतोषजी लोकांमध्ये एक चांगला मेसेज जाईल लोकांना कळेल कारण आता सरकार मी परवा पण जेव्हा देवेंद्रजींकडे गेली सह्यादीला त्यावेळी विचारलं की काय काय आपण करतो यांच्यासाठी ते म्हणाले आपण सगळी क्षेत्र त्यांच्यासाठी खुली सोडली आहेत की मग भरत्यांमध्ये सुद्धा त्यांना जागा दिलेल्या आहेत आणि मंडलेश्वराच्या त्या ठिकाणी झालेली दिदीची सा जी घोषणा होती ते सुद्धा माझ्या कानावर आलं मला असं वाटतं की प्र प्रत्येक क्षेत्रामध्ये जब वीस साल पहिले वीस साल पहिले नगरपालिका की वसुली नाही होती थी कंपनी वाले पैसे नहीं देते थे तभी एक फतवा निकला था आप सबको याद होगा ध्यान में होगा बराबर ना और उस हिसाब से यांच्या टीमा केल्या जायच्या या टीमा पाठवल्या जायच्या यांची जबाबदारी असायची हे गेले की समोरचा नाही म्हणायचा काही हिंमत नाही पैसे गोळावायचे कारण त्यांना माहिती आहे का यांची दुवा घ्यायची असते बद्दुआ घ्यायची नसते आणि म्हणून यानी खूब चांगला काम क्या वेला शासना साढ़ी के लिए मनु शासना की सुधर जवाबदारी है राज्य सरकार रहे कि केंद्र सरकार रहे इनकी भी जिम्मेदारी है कि वो हर जगह पे आपको आपकी एक एम भी हो रह चुकी है इसलिए आपकी जो भी भावनाएं हैं वो सभागृह में भी जानी चाहिए और वहाँ से भी आपको हर चीज़ में सहूलियत और हर जगह पे इंसानियत के नाते सब कुछ मिलना चाहिए ये मेरी भावना है अनुन डिपार्टमेंटकडनं माझी एकच अपेक्षा आहे की इथे असणाऱ्या आपल्या ह्या भगिनींसाठी आपल्या असणाऱ्या ह्या समाजासाठी आपल्याला ज्या ज्या वेळी हाक दिली जाईल तर ती हाक तुम्ही नक्की ऐका आम्ही तर सगळेच आहोत पण तुम्ही पण सगळे ऐका आणि जर कधी हे आले तर डॉक्टर लोकांनी बाकीची सेवा बाजूला ठेवून पहिलं त्यांना प्राधान्य द्यावं त्यांच्यासाठी पहिले तुम्ही सेवा दिली पाहिजे कारण आपण जेव्हा डॉक्टर होतो वकील होतो ज्यावेळी आपण मोठ्या पदावर जातो त्यावेळी आपण शपथ घेतो की आपण जो का रंजला गांजला त्याचही म्हणावा आपला आणि मग अशावेळी ज्या व्यक्तीकडे दुर्लक्षित असेल त्या व्यक्तीसाठी काम करणं हे आपलं कर्तव्य आहे यालाच समाजकारण म्हणतात यालाच खऱ्या अर्थाने नाहीतर स्वार्थासाठी मतासाठी सगळेच करतात के लिए तो सब करते है मगर वो बेकार है बगर किसी अपेक्षा के जो काम होगा वो सही मायने में और खुदा के दरबार में अल्लाह के दरबार में भगवान के दरबार में उसकी नोंद होगी आपके घर में जो है बाल, बाल बच्चे वो सुखी रहेंगे क्योंकि आपकी यही दुआ हमें चाहिए और कुछ नहीं चाहिए हमारी नानी जिंदाबाद हमारी नानी जिंदाबाद जय श्री राम आज यह ठिकाणी डॉक्टर टीम आए सग्नि व्यवस्थित सभी आप आ, तपास करूँ घॉक्टर टीम ने सुधा का ही कमी पड़ना नहीं यी घयावी औषध कि पाठवायच नुसत तपासन सोड़ नहीं क्योंकि जब तक मालूम नहीं तो खुशी आदमी अनजाने में बहुत खुश रहता है, है। मगर जब उसको पता चलता है कि मुझे डायबिटीज है मुझे बीपी है मुझे कुछ है तो उसको फिर ऐसे छोड़ना नहीं चाहिए उसको ठीक करना चाहिए उसकी पूरी हम मेरा जब भी जन्मदिन होता है हर साल पिछले 22 साल में इधर हर साल कैंप लेता है दो महीना चलता है क्योंकि जिसको भी जो भी तकलीफ़ है उसका ऑपरेशन करना है तो वो भी करा के देते हैं ताकि वो आदमी को उसको बता के खाली ऐसा छोड़ेंगे तो उसको बेचारे को दर्द होता है कि मैं तो अच्छा भला जी रहा था इन्होंने क्यों मुझे बताया मैं खुश था मेरी लाइफ में तो मुझे बता के दर्द दे दिया तो ऐसा नहीं होना चाहिए इसलिए अगर किसी को तकलीफ़ है तो उसका जो भी ऑपरेशन रह गए या कोई भी छोटा ट्रीटमेंट जो करना है आगे जाके भी तो वो भी हम करेंगे उसके लिए भी पीछे नहीं हटेंगे बस खाली आप हम सब आए हैं सब बात नहीं कर सकते मगर सब आपके साथ में है आपकी दुआएं खाली हमारे साथ में बातम्या मातीच्या बातम्या अन्यायाच्या गुन्हेगारीच्या राजकारणाच्या आणि समाजकारणाच्या शोषणाविरुद्ध बुलंद आवाज जनसामान्यांच्या हुंकाराची गाज सत्कार्याला प्रोत्साहन अनुशासन सडेतोड बेधडक आणि रोखटो म्हणजेच विघ्नहर टाइम्स शोध बातमीचा ध्यास सत्याचा आपलं चॅनल आपली बातमी सबस्क्राईब तर कराच पण बेल आयकॉन वर क्लिक करायलाही विसरू नका